क्या आप एक ऐसे प्लैनेट को जानते हैं जिस ग्रह पर हीरे की बारिश होती है? यह ग्रह नेपच्यून है, जो सौर मंडल का 8वां और सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है। यह एकमात्र ग्रह है जिसे नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। इसे दूरबीन से देखने से पहले 154 में गणितीय गणनाओं के माध्यम से खोजा गया था। वैज्ञानिकों के अनुसार नेपच्यून और यूरेनस जैसे बर्फीले विशाल ग्रहों पर अत्यधिक दबाव और तापमान के कारण मीथेन अणु टूट जाते हैं, जिससे कार्बन अलग हो जाता है और यह हीरे में बदल जाता है। ये हीरे गहरे वातावरण में नीचे गिरते हैं, जिसे हीरे की बारिश कहा जाता है।